बारंबार पानी मिशा बाली परिवहन करने द्वारा रास्ताघाटे पानी छिड़ा हो रहुथिबारु दुर्घटना मान घटी चली ग्रामीण रास्ता सर्वदा कादुओ खाल ढीप हेउथिबारु यातायात असुविधा हेउछि। एने ग्रामवासी तरफर बारंबार अभियोग करा एथिप्रति प्रशासन दृष्टि देउनथिबा अभियोग होइछि। रविवार ग्रामवासी द्वारा समस्त बाली ट्रक को शेख सराई छकठारे अटक रखी ओभरलोड कर ट्रक गुड़िकरू बाली काढ़ी देबा सह पानी मिशा बाली न आनिबाकू समस्त गाड़ी ड्राइवर मानकू परामर्श दिया जायतिला। दीर्घ 3 घंटा धरी गाड़ी गुड़िक अटक रखी आलोचना करबा परे ट्रक गुड़िक छाड़ी दिया जायतिला। तेबे जलेश्वर पुलिस घटनास्थल में पहुंचवा बेलकू रास्ता अवरोध हटि जायतिला। बाली मिशा पानी चली या द्वारा ये रास्ता अवस्था एत शोचनीय हो सकाଳେ आमर जो मैंने दैनंदिन जलेश्वर को जावास करनैतिक ऑफिशियल कम घर कम समस्ते कादुआ जड़सर हो जाऊँ। तेणु या पूर्व आम दीदी थर बाबद रास्ता रोक करूँ, प्रशासन को जनइलु, पुलिस को जनइलु से आसते आसिक समस्त नेगोसिएसन होता जे पानी बाली आ चलनी एक कथा किंतु ठीक पूर्व भली एवं पानी बाली चली आम सकाଳେ सन्धारे कई साधारण लोक कहीं जावास आम कर तेणु आज धारणाटा हूँ से परिप्रेक्षी ए रास्ता दे पानी बाली बंद हो एवं बाली चालू आम से किसी आपत्ति नहीं। पानी बाली बंद हो एवं साधारण लोक सुस्थ भाव में जो मैंने जलस्वर को जाऊँच समस्त शांति सहकार आराम सहकार जातु यहाँ हूँ आम जो बाली गाड़ी बाली खादान आम 4-5 पाटना 3टा सतसरी गुटे 4टा बाड़ी खादा बाली सब समय तो परिवहन होता आपत्ति नहीं। गवर्नमेंट रास्ता जो गवर्नमेंट रेवेन्यू जाते आम तो मना कर किंतु रास्ता सुरक्षा किसी ना बाली सब समय पानी बाली चली रास्ता पूरा डैमेज हो गलानी साधारण लोक जावास करने बहुत असुविधा प्रशासन को थाना को सब समय आम जन किंतु हाँ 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 करुच किसी दिन जावापर आरंभ हो आज आम ड्राइवर पाखु सब लेखा लेखी गाड़ी नंबर लेखी अंडरटेकिंग लिखी भाई कौन रकम आउ रकम पानी बाली आने बाली लियो कि पानी बाली आउ कौन से लिखी लुका जाइए।